माँ क्या हुआ, क्यों रो रही हो? बेटा, मेरे लिए एक फसल काटने वाला ट्रैक्टर ला दे रे। अच्छा ठीक है माँ, मैं अभी लाता हूँ। आज तो मैं माँ के लिए बढ़िया सा ट्रैक्टर लाऊंगा। अरे 2 कौड़ी के बंदर, कहाँ घुसा चला आ रहा है? निकल यहाँ से। ट्रैक्टर तो मैं लेकर ही जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। ये रहा ट्रैक्टर। चलो, अब माँ इसे देखकर खुश हो जाएगी। माँ देख, मैं ले आया तेरा ट्रैक्टर। वाह बेटा, अब तो हमारी फसल एक ही बार में कट जाएगी रे।